हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपको बर्ड्स मतलब पक्षियों के बारे में बताऊंगी। लेट्स स्टार्ट। ये तो हम सब जानते हैं, जो पक्षी होते हैं वो अपना घोंसला मतलब घर खुद बनाते हैं। और आपको पता है, हर पक्षी के जो घोंसले होते हैं वो अलग अलग होते हैं, मतलब एक जैसे नहीं होते। जो बर्ड्स होती हैं वो अंडे देने के लिए घोंसला बनाती हैं। आइए कुछ बर्ड्स के घोंसले के बारे में जानते हैं। जो पिजन और स्पैरो बर्ड होती है वो घरों में घोंसला बना लेते हैं। बीवर बर्ड का जो घोंसला होता है साल्टे की तरह होता है, जो ब्रांचेस पे लटका हुआ होता है, और ये घोंसला नर पक्षी बनाता है। जो कौवा होता है मतलब क्रो होता है, वो पेड़ की ऊंची डाली पर घोंसला बनाता है। जो कोयल बर्ड होती है वो कभी अपना घोंसला नहीं बनाती है, वह कौवे के घोंसले में अंडे देती है। नेक्स्ट, मोरनी या तो झाड़ियों में घोंसला बनाती है या पेड़ों के नीचे डालों में। नेक्स्ट है चील, सबसे ऊंचे पेड़ पर घोंसला बनाती है। पता है, इसका घोंसला 4-5 फीट चौड़ा होता है। चील अपने घोंसले का 10 साल यूज करती है। नेक्स्ट, उल्लू पेड़ के किसी खोखले भाग को ही अपना घोंसला बना लेता है। नेक्स्ट है गिद्ध, अपना घोंसला सुनसान पेड़ों पर खोखलों में कील के तोड़े हुए घोंसले में, चट्टानों के दरारों में आदि जगहों में बनाते हैं। नेक्स्ट है मादा शुतुरमुर्ग, जमीन को थोड़ा सा खोद कर घोंसला बनाती है और अंडे देती है। ये थी जानकारी कुछ बर्ड्स के बारे में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू, बाय।